आप भी फोन की बैटरी खत्म होने से तंग आ चुके हैं तो एरोक्स का PB07 आपके लिए बेस्ट चॉइस है। ये एक ड्यूरेबल और 10,000 mAh का पावरफुल पावर बैंक है जो कि 22.5 वॉट की फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करता है। इसका स्मार्ट प्रोटेक्शन सिस्टम आपकी डिवाइस को ओवरहीटिंग और ओवर चार्जिंग से बचाता है। इसमें आपको डुअल इनपुट ऑप्शंस मिलते हैं जिससे आप टाइप सी और USB केबल दोनों से चार्ज कर सकते हैं। इसका मॉडर्न डिजाइन और 3D टेक्सचर आपको ड्यूरेबिलिटी और ग्रिप दोनों प्रोवाइड करता है। इस पावर बैंक में आपको दो बिल्ट इन केबल मिलती है।